Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Welcome to the lecture number 18 of Business Mathematics, MTH 367. So today we will start chapter number 12, which is transportation and assignment models. So in the last lecture we studied the following topics, that was about dual problem, and then we studied the formulation of the dual problem. And after that we studied the primal dual solution, and after that some properties and examples of such problems. So today's topics. Today we will start with general form and assumptions of transportation model, solutions to transportation model, and northwest corner method for initial solution. So the main topics are the following two topics of this chapter. So the one is the transportation model and method of solutions, and the other is the assignment model and methods of solution. So there exist a set of mathematical programming models which are direct extensions of the standard linear programming model. But this set of models is widely applied and includes, among others, the transportation model and the assignment model. These models will be overviewed in this chapter. For each model we will discuss the general form and assumptions. तो कुछ लीनियर प्रोग्रामिंग में ऐसे मॉडल होते हैं जो कि स्टैंडर्ड मॉडल्स की एक्सटेंशंस होते हैं. तो उसके अंदर जो दो इंपॉर्टेंट मॉडल हैं, एक है ट्रांसपोर्टेशन मॉडल और एक है असाइनमेंट मॉडल. तो बेसिकली इस चैप्टर में हम इन दोनों मॉडल्स को स्टडी करेंगे और इनकी जनरल फॉर्म, उनके अजम्पशंस हम डिस्कस करके उसके बाद उनके सॉल्यूशंस को स्टडी करेंगे. वेल इन फैक्ट वर्ड ट्रांसपोर्टेशन विल नॉट ओनली बी यूज्ड फॉर ट्रांसपोर्टेशन बट ऑल्सो फॉर द अदर प्रॉब्लम्स एज वेल. तो ट्रांसपोर्टेशन मॉडल सिर्फ ट्रांसपोर्टेशन के प्रॉब्लम्स में नहीं बल्कि उसके अलावा प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में भी काम आता है. सो द ट्रांसपोर्टेशन मॉडल, द जनरल फॉर्म एंड अजम्पशंस. द क्लासिक ट्रांसपोर्टेशन मॉडल इन्वॉल्व्स द शिपमेंट ऑफ सम होमोजेनियस कमोडिटी फ्रॉम अ सेट ऑफ ओरिजिन्स टू अ सेट ऑफ डेस्टिनेशंस. ईच ओरिजिन प्रेजेंट्स अ सोर्स ऑफ सप्लाई फॉर द कमोडिटी एंड ईच डेस्टिनेशन रिप्रेजेंट्स अ पॉइंट ऑफ डिमांड फॉर द कमोडिटी. इफ़ यू रिकॉल, हमने ट्रांसपोर्टेशन मॉडल पढ़ा था जिसमें क्लासिकल जो ट्रांसपोर्टेशन मॉडल है उसमें हमारे पास कुछ पॉइंट्स ऑफ सप्लाई होते हैं, कुछ पॉइंट्स ऑफ डिमांड होते हैं, और कोई होमोजीनियस कमोडिटी होती है जिसको हम ने ट्रांसपोर्ट करना होता है कुछ पॉइंट्स से जो कि ओरिजिन होते हैं और कुछ पॉइंट्स तक जो कि पॉइंट्स ऑफ डिमांड होते हैं. सो इफ़ यू रिकॉल दैट एग्जाम्पल विच वी डिड, then we had a stockpile and we have zones which were destinations, and jo stockpile tha ye hamare origin the, ये हमारी डेस्टिनेशन थे. सो वी हैव फोर डेस्टिनेशन पॉइंट्स और दो हमारे डिमांड एंड टन्स. सो देयर इज द मैक्सिमम सप्लाई. This is $2. This was $3. This was $1.5. And this was $2.5. And similarly, ये destination थी हमारी और ये जो थी दो origins थे और चार destination थी. तो per ton जो supply का खर्चा था ओरिजन वन से जोन वन तक वो $2 था, जोन टू तक $3, जोन थ्री तक $1.5 और जोन फोर तक $2.5. तो सिमिलरली जोन टू से जो थे वो एक $4, $3.5, $2.5 और $3 का खर्चा था. और मैक्सिमम सप्लाई इन टन्स जो थी वो 900 थी और यहाँ से 750 थी. और जो डिमांड थी इन टर्म्स जोन वन में वो थी 300 और जोन टू में थी 450, जोन थ्री में थी 550 और जोन फोर में 350.
So in this example, the homogeneous commodity was salt and sand to be used on roads during winter icing and snowstorm. तो जो homogeneous commodity थी ये salt और sand की थी जो कि icing और storm की period में road के ऊपर डालने के लिए use किए जाते हैं in foreign countries. So the origin were two stockpiles each characterized by a maximum storage capacity. हमारे पास दो origins थे और उनकी maximum storage capacity हमारे पास 900 और 750 tons थी. And the destinations were the four zones of the city each characterized by an expected need yani demand during a given storm. और चार destinations थी जिनको हमने need के हिसाब से characterized किया था, चार zones को कि season के अंदर उनकी demand कितनी होती है in tons. So what are the assumptions of transportation model? यहाँ पे हमने कुछ assumptions की which we didn't specify at that time. So the standard model assumes a homogeneous commodity. So the first assumption implies that there are no significant difference in the characteristics of commodity available at each origin. So they suggest that unless other restrictions exist, each origin can supply units to any of the destinations. तो पहली जो assumption है वो homogeneous commodity की, इसका मतलब है कि किसी भी origin पे जो आपके पास मुख्तलिफ commodity पड़ी हुई है वो बिल्कुल एक जैसी है quality में. तो यानी कोई भी और किसी भी origin पे जो आपके पास मुख्तलिफ origins हैं वहाँ पे जो पड़ी हुई है quantity salt और sand की वो एक ही quality है. तो किसी भी origin से किसी भी जो destination है उसको supply हो सकती है. So assumption two is the standard model assumes that the total supply and total demand are equal. So this second assumption is required by a special solution algorithm for this type of model. Our second assumption jo ki abhi humne ki thi ki jo total supply hai tamam origins pe aur total jo demand hai demand points pe wo barabar hai, jo ki basically ab hum ye requirement hame chahiye hoti hai jab hum solve karte hain aise models ko. So here is the general form. So the general form ye hai ki aapke paas teen destinations hain ya m origins hain. For example yahan jinme se humne teen ko show kiya hua hai 1 2 m to aur aapke paas total n destinations hain. To basically origin 1 se bhi aap kisi bhi destination ko supply de sakte hain. Similarly origin 2 se bhi aap tamam destinations ko supply de sakte hain. और सिमिलरली हर एक ओरिजिन से आप किसी भी डेस्टिनेशन को सप्लाई दे सकते हैं. दिस इज़ बेसिकली हाउ वी डिपिक्ट द अजम्पशन टू. तो ये हमारे पास दो अजम्पशंस हैं. सो नाउ वी बेसिकली स्टेट द स्टैंडर्ड मॉडल ऑफ स्टैंडर्ड ट्रांसपोर्टेशन मॉडल. सो लेट्स स्टेट द जनरलाइज्ड ट्रांसपोर्टेशन मॉडल एसोसिएटेड विद द स्ट्रक्चर शोन इन द अबव फिगर. तो अब हम एक जनरल मॉडल देंगे जो कि इस फिगर से रिलेट कर रहा है, यानी इस फिगर के कॉरेस्पॉन्डिंग हमारे पास जो जनरल ट्रांसपोर्टेशन मॉडल होगा अभी हम वो देखेंगे. सो व्हाट इज एक्सआईजे? एक्सआईजे इक्वल टू द नंबर ऑफ यूनिट्स डिस्ट्रीब्यूटेड फ्रॉम ओरिजिन आई टू डेस्टिनेशन जे. तो एक्सआईजे वो यूनिट्स हैं जो ओरिजिन आई से डेस्टिनेशन जे पे हम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं. एंड सीआईजे इज इक्वल टू द कंट्रीब्यूशन टू द ऑब्जेक्टिव फंक्शन फ्रॉम distributing one unit from origin I to destination J. तो Cij जो basically है वो objective function के वो contribution है जो कि हम एक unit origin I से origin J तक send करने के लिए होता है. यानी basically जो हमारा last model जो हमने study किया था उसके अंदर Cij basically वो पैसा है जो कि origin 1 से destination 1, 2 या 3 तक जब हम सेंड करते हैं उस पर जो एक यूनिट के ऊपर जितना खर्च आता है वो सी आई जे से रिप्रेजेंट हो रहा है. दिस इज़ बेसिकली द कंट्रीब्यूशन टू द ऑब्जेक्टिव फंक्शन फ्रॉम डिस्ट्रीब्यूटिंग वन यूनिट फ्रॉम ओरिजिन आई टू डेस्टिनेशन जे. सो एस आई इज़ द नंबर ऑफ यूनिट्स अवेलेबल एट द ओरिजिन आई. सो नंबर ऑफ यूनिट्स अवेलेबल एट द ओरिजिन आई भी हम स्पेसिफाई किए थे. सो दिस वर द एस आईज, जो जो राइट हैंड साइड है ये एस आईज है. And DJ is the number of units demanded at the destination J. और DJ से हम जो के destination J पे demanded units हैं वो represent करते हैं. M is the number of origins and N is the number of destinations.
So the generalized model can be stated as follows. So this is the generalized model. So the generalized model में usually हम इनको minimize करते हैं cost को. Basically transportation model एक cost function होता है, लेकिन there are other applications of transportation model where it can be used for the maximization. So z क्या होगा हमारे पास C11X11 plus C12X12 and so on up to CMNXMN. तो हमारे पास जो लास्ट एग्जांपल थी उसमें हमारा जेड था C11 से C24 तक, क्योंकि हमारे पास एन जो था वो 4 था. सो दैट्स व्हाई वी हैड C24 तक इन द लास्ट एग्जांपल. वी स्टार्टेड विद C11 एंड वी फिनिश्ड एट C24 या X11 C24 X24. तो ये m टाइम्स n जो होंगे हमारे टोटल नंबर ऑफ कोफिशिएंट्स और सिमिलरली टोटल नंबर ऑफ वेरिएबल्स होंगे. तो हमारे पास जो होंगी m सप्लाई कंस्ट्रेंट्स होंगी और n जो है वो डिमांड कंस्ट्रेंट्स होंगे, क्योंकि हमारे पास m ओरिजिन्स हैं यानी सप्लाई पॉइंट्स हैं और n जो है वो डिमांड पॉइंट्स हैं. तो सप्लाई कंस्ट्रेंट जो होगी S1 से हमने SI डिनोट किया था नंबर ऑफ यूनिट्स अवेलेबल एट द ओरिजिन i. तो नंबर ऑफ यूनिट्स अवेलेबल एट द ओरिजिन आई को जब हम ट्रांसपोर्ट करते हैं तो X12 बेसिकली XIJ रिप्रेजेंट करता है नंबर ऑफ यूनिट्स डिस्ट्रीब्यूटेड फ्रॉम ओरिजिन आई टू डेस्टिनेशन जे. सो दैट्स व्हाई वी हैव दिस कंस्ट्रेंट दैट X11 प्लस X12 प्लस अप टू X1n इज इक्वल टू S1 एंड सिमिलरली वी कैन फॉर्म ऑल द सप्लाई कंस्ट्रेंट्स. और डिमांड कंस्ट्रेंट में यह है कि जो टोटल डिमांड है फ्रॉम ऑल डेस्टिनेशंस ओरिजिन सप्लाई पॉइंट 1 तक, वो ये है कि वो X11 प्लस X21 प्लस XM1 इज इक्वल टू D1 एंड सो ऑन. वी कैन फाइंड आउट जो कि हमारे एंड डेस्टिनेशंस और डिमांड पॉइंट हैं उनकी जो कॉरेस्पॉन्डिंग कंस्ट्रेंट्स होंगी वो ये होंगी. सो देयर आर m constraints and here we have n constraints. The total number of constraints are m plus n. So this is the standard model of transportation. किसी भी transportation model की जो standard form होगी वो इस तरह से given होगी कि उसमें m जो होंगी वो supply constraints होंगी और n जो होंगी वो demand constraints होंगी और आपके पास जो total variable होंगे वो m into n होंगे. So what is evident? So implicit in the model is the balance between the supply and demand. तो चूंकि हमारी assumption ये है कि supply और demand बराबर होंगी, तो ये जो coefficients हैं supply के S1 up to Sm इनका sum और जो demands के coefficients हैं D1 up to Dn वो बराबर होगा. So the transportation model is a very flexible model which can be applied to the other problems that have nothing to do with distribution of commodities. The transportation model ek basically bahut general model hai. Isme transportation of commodities ke ilawa bhi jo different ke ilawa bhi problems hain unko bhi hum deal kar sakte hain. So let's see an example of such. So next we have example number 1, which is the application of transportation model to the problems which are different from the supply of the homogeneous commodity. So example 1 hai, a job placement agency works on a contract basis with employers. A computer manufacturer is opening a new plant and has contracted with the placement agency to process job applications for the prospective employees. Because of the uneven demand in workload at the agency, it often uses part-time personnel for the purpose of processing applicants. तो एक job placement agency है जो कि contract basis पे अपने employees को hire करती है, और job placement agency का basically ये काम होता है कि जो मुख्तलिफ companies हैं उनके साथ contract करती हैं, और job placement agency के पास मुख्तलिफ लोग होते हैं जो कि फिर उन एप्लीकेशंस को प्रोसेस करते हैं जो कि जिसका कॉन्ट्रैक्ट जॉब प्लेसमेंट एजेंसी के साथ होता है. और जो वो जो लोग जॉब प्लेसमेंट एजेंसी के अंदर पार्ट टाइम काम कर रहे होते हैं तो वो जो
एप्लीकेशंस आती हैं उस मैन्युफैक्चरर्स को उसकी एप्लीकेशन को असेस करते हैं। तो यहाँ पे एक कंप्यूटर मैन्युफैक्चरर है जो कि एक नया प्लांट लगाना चाहता है और उसने एक जॉब प्लेसमेंट एजेंसी से कॉन्ट्रैक्ट किया हुआ है कि वो उसके लिए नए एम्प्लॉयज़ को हायर करे। चूँकि डिमांड जो होती है अनइवन होती है, तो इसलिए वो जॉब प्लेसमेंट एजेंसी जो है वो जो एम्प्लॉयज़ है उनको कॉन्ट्रैक्ट बेसिस के ऊपर हायर करती है ताकि वो एप्लीकेशन को प्रोसेस कर सके। सो नाउ फॉर दिस पर्टिकुलर कॉन्ट्रैक्ट 5 प्लेसमेंट एनालिस्ट मस्ट बी हायर्ड। ईच एनालिस्ट हैज़ प्रोवाइडेड एन एस्टिमेट ऑफ द मैक्सिमम नंबर ऑफ जॉब एप्लीकेशंस ही और शी कैन इवेल्युएट ड्यूरिंग द कमिंग मंथ। एनालिस्ट आर कंपनसेटेड ऑन ए पीस वर्क बेसिस विद द रेट डिटर्मिंड बाई द टाइप ऑफ एप्लीकेशन इवेल्युएटेड एंड द एक्सपीरियंस ऑफ द एनालिस्ट। तो ये जो कॉन्ट्रैक्ट है कंप्यूटर एजेंट्स जो कि कंप्यूटर प्लांट के लिए है, तो इसके लिए जॉब प्लेसमेंट एजेंसी ने 5 लोगों को हायर किया है कि वो लोगों की एप्लीकेशन को प्रोसेस कर सकते हैं। तो हर जो एनालिस्ट है उसने एस्टिमेटेड नंबर ऑफ जॉब एप्लीकेशंस बताई हैं कि वो आने वाले एक महीने में कितनी एप्लीकेशन को प्रोसेस कर सकता है। जाहिर है कि देर इज़ ऑलवेज अ मैक्सिमम कैपेसिटी, तो हर एक एनालिस्ट ने बताया है कि वो कितनी टोटल जो जॉब एप्लीकेशंस हैं उनको प्रोसेस कर सकता है इन दी कमिंग मंथ। तो एनालिस्ट को जो पैसे देते हैं वो दो चीज़ों की बुनियाद पे देते हैं। एक होती है बेस के किस टाइप की एप्लीकेशन जो है वो एनालिस्ट जो है एवेल्यूएट कर रहा है, और दूसरा उस एनालिस्ट का एक्सपीरियंस कितना है। सो दे कंसिडर टू थिंग्स, एक तो ये कि जो एप्लीकेशन वो रिव्यू कर रहा है वो किस टाइप की एप्लीकेशन है, किस जॉब के लिए एप्लीकेशन आई है, और दूसरा वो जो एनालिस्ट है उसकी जो उसका जो एक्सपीरियंस है वो कितना है। सो दिस इज़ द टेबल विच समराइजेज ऑल द इंफॉर्मेशन। सो हेयर वी हैव टाइप ऑफ जॉब एप्लीकेंट्स। सो हेयर वी हैव 5 एनालिस्ट जो कि उन्होंने हायर किए हैं, और मैक्सिमम नंबर ऑफ एप्लीकेशंस एक एनालिस्ट जो एनालिस्ट 1 है वो 90 एप्लीकेशन को प्रोसेस कर सकता है एक महीने में। एनालिस्ट 2 ने कहा है कि वो 120 को, एनालिस्ट 3 ने कहा है कि वो 140 को कर सकता है, 4 ने कहा है कि वो 100 एप्लीकेशन प्रोसेस कर सकता है, और एनालिस्ट 5 ने कहा है कि वो 110 एप्लीकेशन को प्रोसेस कर सकता है। सो व्हाट आर द पे स्केल? तो एनालिस्ट 1 अगर एक इंजीनियर की एप्लीकेशन को प्रोसेस करेगा तो उसको $15 मिलेंगे, अगर वो किसी प्रोग्रामर की एप्लीकेशन को प्रोसेस करेगा तो उसको $10 मिलेंगे, और अगर वो किसी स्किल्ड लेबर को करेगा यानी जो कि स्किल्ड वर्कर है उसको करेगा तो उसको $8 मिलेंगे एक एप्लीकेशन के, और अगर वो किसी अनस्किल्ड लेबर की एप्लीकेशन को प्रोसेस करता है तो उसको $7 मिलेंगे पर एप्लीकेंट। सिमिलरली जो एनालिस्ट 2 है उसके लिए जो रेट्स हैं इंजीनियर 12, प्रोग्रामर 8, स्किल्ड लेबर 7 और अनस्किल्ड 5। प्लेसमेंट एनालिस्ट 3 के लिए जो है इंजीनियर 16, प्रोग्रामर 9, स्किल्ड लेबर 9, अनस्किल्ड लेबर 8, और एनालिस्ट 4 के लिए है इंजीनियर 12, प्रोग्रामर 10, स्किल्ड लेबर 7 और अनस्किल्ड लेबर भी 7, और एनालिस्ट नंबर 5 जो है वो इंजीनियर 10, प्रोग्रामर 7, स्किल लेबर 6 और अनस्किल लेबर 6। तो व्हाट आर द टोटल नंबर ऑफ एक्सपेक्टेड एप्लीकेशंस? तो इंजीनियर्स की जो टोटल नंबर ऑफ एक्सपेक्टेड एप्लीकेशंस हैं वो 100 हैं, प्रोग्रामर और एनालिस्ट की एक्सपेक्टेड एप्लीकेशंस जो हैं वो 150 हैं, स्किल्ड लेबर की एक्सपेक्टेड एप्लीकेशन 175 हैं, और अनस्किल्ड लेबर की जो एक्सपेक्टेड एप्लीकेशन है 125 हैं। तो अगर इन तमाम को जमा किया जाए तो टोटल नंबर ऑफ एक्सपेक्टेड एप्लीकेशन जो हैं वो 550 हैं, और जो हमारे पास एनालिस्ट हैं वो जितनी एप्लीकेशंस को प्रोसेस कर सकते हैं तो वो टोटल नंबर ऑफ एप्लीकेशन जो प्रोसेस कर सकते हैं एक मंथ में वो 560 हैं। सो इफ यू ऐड ऑल दिस we get this. So what is noticeable here? So if xij equals the number of job applications of the type j assigned to analyst I, the problem can be formulated as shown in the model below.
अगर एक्स आई जे जो हैं वो नंबर ऑफ जॉब एप्लीकेशंस जो हैं वो टाइप जे की हैं एनालिस्ट आई को जो असाइन की गई हैं, अगर एक्स आई जे उन नंबर ऑफ एप्लीकेशंस को रिप्रेजेंट करे जो कि एनालिस्ट आई को जे एप्लीकेशंस दी गई हैं, तो इस प्रॉब्लम को हम फॉर्मुलेट कर सकते हैं जो कि नेक्स्ट स्लाइड पे आएगा। सो व्हाट इज़ नोटिसेबल इज़ दैट द टोटल सप्लाई जो कि मैक्सिमम नंबर ऑफ एप्लीकेशंस विच कैन बी प्रोसेस्ड बाय फाइव एनालिस्ट, क्योंकि ये सप्लाई है, एक्सीड्स टोटल डिमांड विच इज़ एक्सपेक्टेड नंबर ऑफ एप्लीकेशंस, यानी जो टोटल डिमांड है वो जो है उससे ज़्यादा है, वो जो टोटल डिमांड है उससे सप्लाई ज़्यादा है। सो एज अ रिजल्ट कंस्ट्रेंट 1 to 5 कैन नॉट बी स्टेटेड एज इक्वालिटी। तो दैट्स वाई, क्योंकि हमारे पास यहाँ पे बैलेंस नहीं है डिमांड और सप्लाई का, तो जो कंस्ट्रेंट्स हैं उनको हम इक्वालिटी के बजाय इनइक्वालिटी के लिखेंगे। सो अकॉर्डिंग टू अजम्पशन 2, टोटल सप्लाई एंड डिमांड मस्ट बी ब्रॉट इनटू बैलेंस आर्टिफिशियली बिफोर सॉल्विंग द प्रॉब्लम। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने से पहले इस डिमांड और सप्लाई को हमने बैलेंस में लाना होता है। बट एनी वे, सिंस वी आर जस्ट मैंशनिंग दिस मॉडल एंड मैंशनिंग जस्ट एन एप्लीकेशन ऑफ ट्रांसपोर्टेशन मॉडल टू सम डिफरेंट मॉडल दैन ट्रांसपोर्टेशन ऑफ होमोजीनियस कमोडिटी, इसलिए एट द मोमेंट वी वॉन्ट सॉल्व दिस प्रॉब्लम बट रादर जस्ट फार्मूलेट द प्रॉब्लम। सो दिस इज बेसिकली द समरी ऑफ द गिवन क्वेश्चन, कि वी कैन मॉडल द क्वेश्चन एज गिवन ऑन दिस स्लाइड। So our objective is to maximize z is equal to 15x11, 10x12 up to 6x54. तो यहाँ पे number of origins कितने हैं? 5 हैं, जो m is 5, of number of destinations जो हैं वो 4 हैं। So there are total m times n which is 20, so there are 20 variables. So we start with x11 up to x14, उसके बाद x21 से x24, और उसके बाद हम सो इन द मिडल इज हम x21 से x24 तक भी जाएंगे, x31 से x34 तक जाएंगे और x41 से x44 तक, और फिर जैसे कि हमने देखा x51 से हमने ऐड किए हैं x54 तक। सो देयर आर टोटल 20 वेरिएबल्स। So if we recall, the xij equals the number of job applications of type j assigned to analyst i. तो जो असाइन की गई हैं एनालिस्ट, फॉर एग्जाम्पल एनालिस्ट 1 को जो जॉब एप्लीकेशन असाइन की गई हैं वो मैक्सिमम 90 हो सकती हैं, क्योंकि टेबल में गिवन है कि एनालिस्ट 1 जो है वो 90 से ज़्यादा एप्लीकेंट्स को प्रोसेस नहीं कर सकता। सो प्राइमरीली जो क्वेश्चन है वो ये है कि x11 + x12 + x13 + x14 इज लेस देन इक्वल टू 90। सिमिलरली जो एनालिस्ट 2 है वो मैक्सिमम 120 एप्लीकेशंस को प्रोसेस कर सकता है, सो उसके कॉरेस्पॉन्डिंग जो हमारे पास बनेगी रो वो इस तरह से होगी कि अगर x21 अप टू x24 के जो सम है वो लेस देन इक्वल टू 120 होगा। सिमिलरली हमारे पास एनालिस्ट 3 के लिए आएगी, सिमिलरली एनालिस्ट 4 के लिए और एनालिस्ट 5 के लिए। सो दीज आर बेसिकली द 5 सप्लाई कंस्ट्रेंट्स। एंड देन वी नो दैट द डिमांड। तो डिमांड जो है बेसिकली हमारे पास क्या है, इंजीनियर्स के लिए 100 है, प्रोग्रामर्स के लिए 150 है, स्किल लेबर की 175 है और अनस्किल लेबर की 125 है। तो ये हमारे पास जो चार कंस्ट्रेंट्स आएंगी x11 x21 + x31 + x41 + x51 दिस इज इक्वल टू 100। सो वी हैव 4 डिमांड कंस्ट्रेंट्स। And we have total 9 constraints. जैसे कि हमने कहा था कि हमारे पास m is equal to 5 है और n is equal to 4 है, total number of constraints will be m plus n, okay, 9 है। These are the structural constraints. जैसे कि हमने इस मॉडल के अंदर स्पेसिफाई किया था कि सप्लाई कंस्ट्रेंट्स होंगी m और डिमांड कंस्ट्रेंट्स होंगी n. Here our supply constraints are 5 and demand constraints are 4.
and the total number of constraints is 9. So we have seen that we can also use the transportation model for the problem which has nothing to do with the distribution of some commodities. So now next is the solutions to transportation models. The simplex method can be used to solve transportation models. However, methods such as the stepping stone algorithm and the dual-based enhancement called MODI method prove much more efficient. Simplex method ko bhi use kiya ja sakta hai isko solve karne ke liye, lekin simplex method bahut hi zyada bada ho jayega. So that's why we used another method which is stepping stone algorithm, aur uske dual ke liye hum MODI method hai jisko use kiya ja sakta hai. So first we need to find the initial solution. Kisi bhi transportation model ka initial solution kya hota hai? So the increased efficiency can occur during two different phases of solution. So number one is determination of the initial solution, and number two, progressing from the initial solution to the optimal solution. So two steps hote hain. Ek to aap initial solution find karte hain, uske baad aapne initial solution se optimal solution ki taraf progress karna hota hai. So with the simplex method, the initial solution is predetermined by the constraint structure. So the initial set of basic variables will always consist of the slack and artificial variables in the problem. So if you recall, then primarily hamare paas jo simplex method tha usme hum aasani se jo hai initial solution ko find kar sakte the, kyunki humne hamesha se hamara first table jo hota hai uske andar hum ye hamare artificial aur jo slack variables hain wo hamara initial solution hota hai. और बाकी सबको हम जीरो पुट करते हैं, सिर्फ आर्टिफिशियल और स्लैक वेरिएबल नॉन जीरो होता है. सो विद ट्रांसपोर्टेशन मॉडल्स द स्टेपिंग स्टोन एल्गोरिदम और द एमओडीआई मेथड विल एक्सेप्ट एनी फीजिबल सॉल्यूशन एज ए स्टार्टिंग पॉइंट. तो स्टेपिंग स्टोन एल्गोरिदम में या एमओडीआई मेथड में कोई भी हम इनिशियल सॉल्यूशन ले सकते हैं जो कि फीजिबल सॉल्यूशन हो. Consequently, various approaches to finding a good starting solution has been proposed. So, agar aapke paas koi bhi solution aap le sakte hain initial solution, to definitely aap chahenge ki aap aisa solution initial le jo ki aapke liye baad mein deal karne mein jisko aasani ho, jo efficient ho, jisko use karne se aapke saath baaki question aaram se solve ho jaye. So, these include the northwest corner method, the least cost method and Weyl's approximation method. तो इनमें जो दो दो तीन मेथड हैं उनके नाम हैं नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर मेथड, लीस्ट कॉस्ट मेथड और Weyl approximation method. Primarily हम जो है वो नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर मेथड को यूज़ करेंगे इनिशियल सॉल्यूशन के लिए. सो लेट्स वी हैव दिस एग्जांपल. तो इस एग्जांपल में हमारे पास तीन ओरिजन्स हैं और तीन ही डेस्टिनेशंस हैं. ओरिजन वन से जो टोटल सप्लाई है वो 55 यूनिट्स है, ओरिजिन टू से जो टोटल सप्लाई है वो 80 यूनिट्स हैं, और ओरिजिन थ्री से जो टोटल सप्लाई है वो 75 यूनिट्स हैं. डेस्टिनेशन वन पे जो डिमांड है वो 70 है, डेस्टिनेशन टू पे जो डिमांड है वो 100 है, और डेस्टिनेशन थ्री पे जो डिमांड है वो 40 है. सो व्हाट आर दीज मिडल वैल्यूज 5, 10, 10. तो बेसिकली ओरिजिन वन से डेस्टिनेशन वन तक जो एक यूनिट की कॉस्ट है वो 5 है, ओरिजिन वन से डेस्टिनेशन टू तक जो एक यूनिट की कॉस्ट है वो 10 है, ओरिजिन वन से डेस्टिनेशन थ्री तक जो एक यूनिट की कॉस्ट है वो 10 है. दीज आर बेसिकली द कॉस्ट पर यूनिट. सिमिलरली ओरिजिन टू से मुख्तलिफ डेस्टिनेशन तक जो है वो जो कॉस्ट है पर यूनिट वो 20, 30 और 20 है, डेस्टिनेशन ओरिजिन थ्री से जो है वो 10, 20 और 30 है. सो टोटल डिमांड एंड सप्लाई आर इक्वल विच इज 210. सो द डेटा कंटेन्ड इन द अबव टेबल फॉर अ ट्रांसपोर्टेशन मॉडल इन्वॉल्विंग थ्री ओरिजिन एंड थ्री डेस्टिनेशन हैज द फॉलोइंग प्रॉपर्टी.
We assume that the elements in the body of the table present the cost of shipping a unit from each origin to each destination. Now this is cost per unit of shipping from origin to destination. Also shown are the supply capacities of the three origins and the demands at each destination. So supply capacities bhi humne har ek origin ki batai hai. Origin 1 ki 55 hai, origin 2 ki 80 hai aur origin 3 ki 75 hai. Aur destinations pe demand bhi batai hai jo ki 70, 140 hai. So total supply and demand are equal to each other. So the problem is to determine how many units to ship from each origin to each destination so as to satisfy the demands at the three destinations while not violating the capacities of three origins. So basically sawal ye hai ki humne shipment karni hai har ek origin se destination pe is tarah ki har ek unit ki demand bhi puri ho jaye aur jo capacity hai har ek unit ki wo bhi violate na ho. And the objective is to make these allocations in such a way as to minimize total transportation costs. Aur ye allocation hum is tarah se karna chahte hain ki hamari jo transportation cost hai wo minimum ho jaye. So solution. So we will solve this problem using two special algorithms. To is problem ko solve karne ke liye do humne algorithms hain jinko use karna hai. So we will illustrate the northwest corner method which can be used to determine an initial solution. Next we illustrate the stepping stone algorithm which can be used to solve these types of models. So basically jo do types ke algorithm hai, ek hai northwest corner method hai jisse hum initial solution find karte hain aur dusra stepping stone algorithm hai jisko use karte hue hum optimal solution ko find karte hain aur is type ke model ko fully solve karte hain. So before we begin these examples, let's discuss some requirement of the stepping stone algorithm. So requirements of stepping stone algorithm, yani stepping stone algorithm mein requirements kaun kaun si hongi. So primarily the top requirement is that the total supply is equal to total demand. Since this is not typically the case in actual applications, the balance between supply and demand often is created artificially. क्योंकि हमने देखा कि usually ये केस नहीं होता कि जितनी सप्लाई हो उतनी भी डिमांड हो, तो जो बैलेंस है यानी सप्लाई और डिमांड को जो इक्वल बनाना है उसको हम आर्टिफिशियली इक्वल बनाएंगे. How it is done? This is done by adding a dummy origin or a dummy destination having sufficient supply to create the necessary balance. तो ये क्रिएट करने के लिए हम कोई डमी ओरिजिन बनाएंगे या डमी डेस्टिनेशन बनाएंगे जहाँ पे सफिशेंट सप्लाई की जाए जिससे हमारा नेसेसरी जो बैलेंस है सप्लाई और डिमांड का वो कायम हो जाए. आवर एग्जांपल हैज़ बीन कंट्रीव्ड सो दैट बैलेंस ऑलरेडी एग्जिस्ट. हमारे जो एग्जांपल है उसके अंदर ये जो बैलेंस है वो ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा है क्योंकि यहाँ पर हमारी सप्लाई और डिमांड ये दोनों बराबर है. So what is the second requirement of stepping stone algorithm? So given a transportation problem with m origins and n destinations where m and n include any dummy origins or destination added to create balance, the number of basic variables in any given solution must equal m plus n minus 1. So in our problem, any solution should contain 3 plus 3 minus 1, which is equal to 5 basic variables. तो अगर किसी ट्रांसपोर्टेशन मॉडल में m ऑरिजन्स हैं और n डेस्टिनेशंस हैं जहाँ पे m और n में जो डमी वेरिएबल भी हमने ऐड किए हैं वो भी शामिल हैं बैलेंस क्रिएट करने के लिए, जो डमी वेरिएबल ऐड किए हैं वो भी शामिल हैं, तो हमारे पास जो बेसिक वेरिएबल होंगे किसी भी सॉल्यूशन में वो m प्लस n माइनस 1 होंगे. तो बेसिकली हमारे पास जो बेसिक वेरिएबल्स होंगे हमारे क्वेश्चन में वो 5 होंगे क्योंकि यहाँ पर m जो है वो 3 है, n भी 3 है, तो m प्लस n माइनस 1 इज 5. सो इस क्वेश्चन में हमारे पास जो बेसिक वेरिएबल्स हैं किसी भी सॉल्यूशन में वो 5 होंगे. सो फाइंडिंग एन इनिशियल सॉल्यूशन बाय नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर मेथड. सो दैट्स बेसिकली यू हाउ यू राइट डाउन द टेबल फॉर द
गिवन मॉडल इफ़ यू आर गोइंग टू यूज़ द नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर मेथड. जैसा कि हमने X11 जो है वो ओरिजिन 1 से डेस्टिनेशन 1 तक 1 यूनिट जो सप्लाई है उसको रिप्रेजेंट कर रहा है, और जो 5 है वो पर यूनिट कॉस्ट को जाहिर कर रहा है, जो कि हमने यहाँ पे ऊपर लिखा है कोने में. उसके बाद X12 जो है उसके लिए हमने राइट हैंड साइड के ऊपर कोने में 10 लिखा है. 10 इज़ द कॉस्ट, 10 इज़ दिस कोफिशेंट. X12 का जो कोफिशेंट बन रहा है वो ये है. सो इफ यू लुक बैक हेयर, ये X11 है, ये X12 है, ये X13 है, ये X21 के कॉरेस्पॉन्ड कर रहा है, ये X22 है, ये X23 है, ये हमारे पास X31, ये है X32 और ये है X33. तो हमने XIJs लिखे हैं और उनके साथ कोने में जो जो ओरिजिन I से डेस्टिनेशन J तक पर यूनिट सप्लाई कॉस्ट है वो लिखी है. और राइट हैंड साइड पे हमने सम ऑफ द सप्लाई लिखा है जो कि 55 है, और जो नीचे है वहाँ पे हमने जो हर एक डेस्टिनेशन पे डिमांड है उसको लिखा है, जो कि डेस्टिनेशन 1 पे 70 है, 2 पे 100 है और 3 पे 40 है. सो टोटल सप्लाई इज 210. फॉर ईच ओरिजिन डेस्टिनेशन कम्बिनेशन देयर इज अ सेल विच कंटेन्स द वैल्यू ऑफ द कॉरेस्पॉन्डिंग डिसीजन वेरिएबल XIJ एंड द ऑब्जेक्टिव फंक्शन कोफिशेंट और यूनिट ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट. हमने हर एक ओरिजिन डेस्टिनेशन का जो कम्बिनेशन है यानी X11, X12, X13, इसी तरह X21, X22, X23 और X31, X32, X33 उसके लिए एक सेल बनाया है. उसके अंदर हमने जो डिसीजन वेरिएबल है XIJ उसको लिखा है, और जो पर यूनिट कॉस्ट है ओरिजिन आई से डेस्टिनेशन जे तक ट्रांसपोर्टेशन की उसको भी मेंशन किया है. सो एज यू प्रोसीड ऑन टू सॉल्व अ प्रॉब्लम वी विल सब्स्टिट्यूट एक्चुअल वैल्यूज फॉर द XIJs इन द टेबल एज वी ट्राई डिफरेंट एलोकेशंस. तो हम डिफरेंट एलोकेशंस ट्राई करेंगे और XIJ के लिए डिफरेंट वैल्यूज पुट करेंगे इस टेबल के अंदर. So then, what is northwest corner method? So the northwest corner method is a popular technique for arriving at an initial solution. So the technique starts in the upper left hand cell. तो technique जो है वो इस cell से start होगी जो कि upper है और left hand है. So here this is the north and this is the west. So this is the northwest corner. तो आपने नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर से स्टार्ट करना है. दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर मेथड. सो टेक्निक स्टार्ट्स इन द अपर लेफ्ट हैंड सेल व्हिच इज नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर ऑफ ए ट्रांसपोर्टेशन टेबल एंड असाइंस यूनिट्स फ्रॉम ओरिजिन 1 टू डेस्टिनेशन 1. यहाँ से टेक्निक स्टार्ट होती है. हम ओरिजिन 1 से डेस्टिनेशन 1 तक जो है यूनिट्स असाइन करते हैं. यहाँ पे असाइनमेंट्स आर कंटिन्यूड इन सच अ वे दैट सप्लाई एट ओरिजिन 1 इज कम्प्लीटली एलोकेटेड बिफोर मूविंग ऑन टू ओरिजिन 2. तो सबसे पहले हम ओरिजिन 1 की सप्लाई ख़त्म करके उसके बाद हम ओरिजिन 2 के एलोकेशन की तरफ जाएंगे. सो द सप्लाई इज ओरिजिन 2 इज कम्प्लीटली एलोकेटेड बिफोर मूविंग टू ओरिजिन 3 एंड सो ऑन. तो इसी तरह ओरिजिन 2 पे जो सप्लाई है पहले हम उसको एलोकेट करेंगे, उसके बाद हम ओरिजिन 3 की तरफ मूव करेंगे. तो इसी तरह जो अगर हमारे पास m ओरिजिन हैं तो पहले हम ओरिजिन m-1 की सप्लाई को फिनिश करेंगे, उसके बाद हम ओरिजिन m की तरफ जाएंगे. एंड सिमिलरली द सिक्वेंशियल एलोकेशन टू द डेस्टिनेशंस अश्योर्स दैट द डिमांड एट डेस्टिनेशन 1 इज सेटिस्फाइड बिफोर मेकिंग एलोकेशंस टू डेस्टिनेशन 2 एंड सो फॉर्थ. तो इस तरह से जो सिक्वेंशियल एलोकेशन है वो मेक श्योर करता है कि डेस्टिनेशन 1 पे पहले सप्लाई पूरी होगी उससे पहले कि हम डेस्टिनेशन 2 की तरफ जाएंगे. तो इसीलिए 1 by 1 पहले डेस्टिनेशन 1 पे हमने सप्लाई पूरी करनी है, यानी जो डेस्टिनेशन 1 पे जो डिमांड है उसको सेटिस्फाई करना है, उसके बाद हमने डेस्टिनेशन 2 की डिमांड को सेटिस्फाई करना है और इसी तरह आगे बढ़ते जाना है. So the following table basically indicates the initial solution to our problem as derived using the northwest corner method. So initial solution derived using northwest corner method. So initial solution जो है वो हम किस तरह से derive करते हैं. So हम northwest corner से शुरू करते हैं जो कि हमारे पास क्या है X11. तो
अब हमारे पास ओरिजिन वन पे जो टोटल अवेलेबल सप्लाई है वो 55 है, तो हम ओरिजिन वन से 55 यूनिट्स जो सप्लाई है वो एलोकेट कर लेंगे डेस्टिनेशन वन की तरफ। अब हमने डेस्टिनेशन वन पे 55 यूनिट की सप्लाई एलोकेट कर ली, विच इज़ लेस देन द डिमांड एट द डेस्टिनेशन वन। तो डेस्टिनेशन वन की डिमांड हमने पूरी करने के लिए 15 यूनिट्स और चाहिए हैं, तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि हम जो ओरिजिन टू से उससे बाकी के 15 यूनिट्स भी ले लेंगे। तब हमारे पास जो डेस्टिनेशन वन है वहाँ पे जो डिमांड है वो पूरी हो गई है, जो कि 70 थी। तो अब चूंकि हमने टोटल जो ओरिजिन वन पे सप्लाई थी वो 60 है और यहाँ से हमने 15 यूनिट्स ले लिए हैं, तो ओरिजिन टू पे हमारे पास जो है वो 65 यूनिट्स बचे हैं। लेकिन डेस्टिनेशन टू पे जो अब हमारी सप्लाई है वो उसकी जो डिमांड है वो 100 है, तो ओरिजिन टू से जो हमारे पास 65 यूनिट बचे हैं पहले हम ये ले लेंगे। बट दिस इज़ नॉट सफिशिएंट फॉर डेस्टिनेशन टू, तो उसके लिए हम जो ओरिजिन थ्री है यहाँ से भी 35 यूनिट्स ले लेंगे। इससे हमारे जो डेस्टिनेशन टू की सप्लाई है ये भी पूरी हो जाएगी, जिसके अंदर 35 एक्स्ट्रा यूनिट्स हमने डेस्टिनेशन टू की जो सप्लाई है वो पूरी हो गई है, 35 यूनिट्स हमने ओरिजिन थ्री से लिए हैं। सो नाउ बेसिकली व्हाट वी आर लेफ्ट विद इज़ दैट 40 यूनिट्स एट द ओरिजिन थ्री। अब हमारे पास ओरिजिन थ्री पे 40 यूनिट्स हैं और चूंकि डिमांड और सप्लाई इक्वल है तो डेफिनेटली हमारे पास एट द एंड जो है वो 40 यूनिट्स ही बचे हैं जो कि हमने डेस्टिनेशन थ्री पे सप्लाई करने हैं। तो बेसिकली हमने जो तमाम डेस्टिनेशंस थी उनके लिए सप्लाई जो है वो पूरी कर दी है और उनकी डिमांड पूरी हो गई है। सो दैट्स बेसिकली इज़ द इनिशियल सॉल्यूशन। एंड हमने कहा था कि हमारे बेसिक वेरिएबल्स पांच होंगे, तो यहाँ पे 1, 2, 3, 4 और 5 ही हम आपके बेसिक वेरिएबल है जो कि आपका इनिशियल सॉल्यूशन कंसिस्ट कर रहे हैं। सो यू हैव दिस 5 बेसिक वेरिएबल्स विच फॉर्म्स योर इनिशियल सॉल्यूशन। सो स्टार्टिंग इन द नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर द सप्लाई एट द ओरिजिन वन इज 55 एंड द डिमांड एट डेस्टिनेशन वन इज 70। Thus, we allocate supply at origin 1 in an attempt to satisfy the demand at destination 1. So, when the complete supply at origin 1 has been allocated, the next allocation will be from origin 2. So, the allocation is in cell 11, did not satisfy the demand at destination 1 completely. 15 additional units are demanded, comparing the supply at origin 2 with the remaining demand at the destination 1. We allocate 15 units from origin 2 to destination 1, so x21 is 15. So this allocation completes the needs of destination 1 and the demand at destination 2 will be addressed next. So sabse pehle hamare paas 55 units available the origin 1 pe, to humne wo allocate kiye destination 1 ko, lekin supply yahan pe puri nahi hui, to humne jo origin 2 se usse bhi 15 unit leke yahan pe supply puri kar di. To ab hamare paas destination 1 ki supply puri ho gayi hai, to ab hum destination 2 ki taraf move karenge. To hamare paas 65 यूनिट बचे हैं, तो इसके लिए सप्लाई पूरी करने के लिए हम ओरिजिन 3 से भी 35 यूनिट्स लेकर सप्लाई पूरी करेंगे और बाकी सप्लाई वैसे भी पूरी हो जाएगी। सो दिस ऑल मींस व्हाट आई जस्ट समराइज। द लास्ट एलोकेशन लेफ्ट एट ओरिजिन 2 विद 65 यूनिट्स, द डिमांड एट डेस्टिनेशन 2 इज 100 यूनिट्स। सो दस वी एलोकेट द रिमेनिंग सप्लाई ऑफ 65 यूनिट्स डेस्टिनेशन 2, सो x22 इज 65. The next allocation will come from origin 3. So the allocation of 65 units from origin 2 left destination 2 with unfulfilled demand of 35 units. Since origin 3 has a supply of 75 units, 35 units are allocated to complete the demand for the destination, which is x32 is 35. So thus the next three allocations will be Thus, the next allocation will be destination 3. So, the allocation of 35 units from origin 3 leaves that origin with 40 remaining units. The demand at destination 3 also equals 40. Thus, the final allocation of 40 units is made
from origin 3 to destination 3. So we have x3, 3 is equal to 40. So what is noticeable about the table is that the table, the above table, all the allocations are circled in the appropriate cell. Yani jo humne allocations kiye hain unko humne appropriate cell ke andar hi encircle kiya hai. So these represent the basic variables for this solution. ये जो हैं ये हमारे पास बेसिक सॉल्यूशन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और हमने कहा था कि देयर कुड बी फाइव बेसिक वेरिएबल्स टू सेटिस्फाई द रिक्वायरमेंट ऑफ द स्टेपिंग स्टोन एल्गोरिदम. तो बेसिकली स्टेपिंग स्टोन एल्गोरिदम की रिक्वायरमेंट पूरी करने के लिए हमारे पास फाइव बेसिक वेरिएबल्स आ गए हैं. द रिकमेंडेड एलोकेशंस एंड एसोसिएटेड कॉस्ट्स फॉर दिस इनिशियल सॉल्यूशंस आर समराइज्ड इन द फॉलोइंग टेबल. तो ये जो इनिशियल सॉल्यूशन है ये हमें ये टेबल देगा कॉस्ट का. ओरिजिन वन से डेस्टिनेशन वन तक हमने 55 यूनिट्स जो हैं वो सप्लाई किए हैं और एक यूनिट की कॉस्ट $5 थी तो टोटल कॉस्ट $275 होगी. सिमिलरली ओरिजिन टू से डेस्टिनेशन वन तक हमने 15 यूनिट्स सप्लाई किए हैं तो इसकी कॉस्ट भी $20 पर यूनिट है तो ये टोटल कॉस्ट $300 होगी. सो ओरिजिन टू से डेस्टिनेशन टू तक हमने 65 यूनिट डिस्ट्रीब्यूट किए हैं तो इसकी पर यूनिट कॉस्ट $30 है तो इसकी टोटल कॉस्ट होगी $1950. ओरिजिन टू से डेस्टिनेशन टू तक हमने 35 यूनिट्स सप्लाई किए हैं तो पर यूनिट कॉस्ट यहाँ पे $20 है तो ये होगी टोटल $700. और ओरिजिन थ्री से डेस्टिनेशन थ्री तक हमने 40 यूनिट सप्लाई किए हैं और पर यूनिट कॉस्ट $30 है सो 40 × 30 विल गिव अस 1200. सो दिस एक्स साइन इज बेसिकली दैट वी आर मल्टीप्लाइंग क्वांटिटी एंड यूनिट कॉस्ट. सो दिस विल गिव अस द टोटल कॉस्ट ऑफ द सप्लाई फ्रॉम ईच ओरिजिन टू ईच डेस्टिनेशन विद इनिशियल सॉल्यूशन. सो दिस वाज इनिशियल सॉल्यूशन by northwest corner method. So basically in the next lecture we will be doing the stepping stone algorithm and finding the more refined solution of this problem. So if we review that we studied the general form and assumptions of transportation model. Uske baad humne solution padhe ki transportation model ke solution ke liye kaun kaun se hote hain, yani ek humne stepping stone algorithm ka zikr kiya aur ek MODI ka kiya. और उसके बाद हमने उसके इनिशियल सॉल्यूशन किस तरह फाइंड करते हैं नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर मेथड को यूज़ करते हुए वो फाइंड किया. सो इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल फिनिश द रेस्ट ऑफ सेक्शन 12.12. उसके लिए हम सॉल्यूशंस टू ट्रांसपोर्टेशन मॉडल पढ़ेंगे और उसमें बेसिकली जो मेन होगा कि स्टेपिंग स्टोन एल्गोरिदम को यूज़ करते हुए हम किस तरह से ये सॉल्यूशन फाइंड कर सकते हैं. उम्मीद है कि आज के लेक्चर में आपने ट्रांसपोर्टेशन मॉडल और उससे जो रिलेटेड टर्मिनोलॉजी है उनको सीखा होगा. उसका जो फुल सॉल्यूशन है वो हम नेक्स्ट लेक्चर में स्टडी करेंगे बाय यूजिंग द स्टेपिंग स्टोन एल्गोरिदम. तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए. अल्लाह हाफिज़.